अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक अनदर वीडियो ब्लॉग। देखिए, ये तकरीबन 3 बजे का टाइम हो रहा है दोपहर का, और आप जो है देखिए मौसम कैसा हो रहा है और बर्फ़ ही बर्फ़ हो रही है। तो मैंने सोचा आपको जरा चल के दिखाते हैं, प्लीज़ दिखाते हैं कि कैसा। अच्छा देखे, लाइटें भी जल रही है, अभी लाइटें जली है। तो आइए चलते हैं, आपको थोड़ा इस तरफ से दिखाऊँगा, इस तरफ से दिखाऊँगा। देखिए, हवा जो है बहुत ही तेज़ हो रही है। तकरीबन आज सुबह 3 बजे से पहले स्टार्ट है बस, और मुसलसल नॉन स्टॉप अभी तकरीबन 3:30 का टाइम हो रहा है। मुसलसल हो पड़ रही है, यानी कोई ब्रेक नहीं, कोई कुछ नहीं, मुसलसल होती आ रही है। और ये कब तक चलेगी? मैंने देखा था अपना इंटरनेट पे देखा था, तकरीबन सुबह शहरी के टाइम 3 बजे जाके रुकेगी। रुकती नहीं रुकती तो अल्लाह बेहतर जानता है। तो देखते हैं। बहुत ही मज़ेदार हवा जो है, बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही तेज़ हवा है। बहुत ही दिलकश नज़ारा। अब ये है कि मैं बोलूँगा नहीं, आप बस खामोशी से देखिएगा। देखिए, औरत नाले गिर गई है शायद। नाज़रीन, अब जो है जो ठंड बढ़ती जा रही है और बहुत ही स्लिप होता जा रहा है। मैं 2-3 दफ़ा जो बच गया, स्लिप होते होते
ओ देखिए बहुत ही डेंजरस हो रहा है। इस बर्फ़ के ऊपर चलेंगे तो स्लिप नहीं होंगे। जैसे ये ना, यहाँ आप चले और पाँव ज़रा सा आपका हुआ तो स्लिप कर जाएगा। यहाँ पे मेन होल था, मेन होल भी बिल्कुल भर चुका है नहर में। आज गाड़ी जो है मजबूरन मुझे बाहर खड़ी करनी पड़ेगी, क्योंकि मेरा पूरा रास्ता जो है वो ब्लॉक हुआ हुआ। ये देखें जो है वो गैराज मत करना गाड़ी नहीं कर सकते, जाती है पूरे रास्ते में बरस ही बरस है, इसको हटा भी नहीं सकते इतनी आसानी से। इधर आपको सीन बनाते हैं। चीज़ दिखाता हूँ, अगर वो हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो जब भी हमें अगर बरकरार है। जितना गहरा हो चुका है कि मेरा पूरा हाथ जो है अंदर जा चुका है, वो भी छोट कम पड़ रहा है। कैमरे को देखें कैसा है। अभी दिल को छोड़ देंगे इसी के अंदर, देखते बर्फ जमती है इसके अंदर या नहीं। कुछ सुबह तक छोड़ देंगे।
पास हो गई है। तो जैसे मैं आपको कर रहा हूँ, सुबह जो है सैटरडे है और सुबह जो है महल में बर्फ़ तो नहीं है लेकिन -13 to -14 बताया। तो देखते सुबह बहुत खतरनाक है, यानी स्लिप होते हैं रोड्स वगैरह। मेरा मोबाइल पूरा बर्फ से भर गया। चलते हैं तो नाज़रीन, ये था आप लोगों के लिए आज का ब्लॉग। उम्मीद है पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दिया, शेयर कर दिया, कमेंट करिए और पसंद करते रहिए। आप हमारा नेक्स्ट वीडियो के साथ अपना सबसे